नमस्कार दोस्तों, देखिए ठंडी का मौसम शुरू हो चुका है। सारे पेड़ पौधे देखिए कैसे कोहरे में लिपटे हुए हैं और ऊपर देखिए आसमान में हल्के हल्के सूरज भी निकल रहे हैं और ऐसे में चाय का आनंद लेने में बड़ा मज़ा आता है। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे 1 कप चाय का पानी रख दिया है और इसको हम खूब उबाल लेते हैं। हम चीनी पत्ती सब चीज़ इसमें जब भी डालेंगे, जब इस पानी में खूब तेज उबाल आ जाएगा। देखिए पानी में बहुत तेज उबाल आ चुका है। अब हम इसी टाइम पर इसमें 1 चम्मच चाय पत्ती डाल देंगे, इसको उबलने देंगे और इसी टाइम पर हम इसमें अदरक घिस के डाल देंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अदरक को घिस लिया है, लौंग तोड़ ली है और चीनी 1.5 कप चम्मच चीनी ली। अब हम इसमें खोलती हुई चाय में ही हम ये सब चीज़ें डाल देंगे। उसके बाद हम इसको चम्मच से चलाते हुए पकाएंगे। इसे चम्मच से चला कर पका देंगे थोड़े। अब ये पक चुकी है। अब हम यहीं पर इसमें जितना हमने पानी लिया था उससे 1.5 गुना हम दूध डाल देंगे। देखिए अब इसको उबलने देंगे। हमारी चाय यहाँ पर पक गई है। अब हम गैस को बंद करके और इसको छान लेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। चलिए हम चाय छानते हैं। लीजिए चाय बनकर तैयार है और ठंडी के इस मौसम में गरम गरम चाय का आनंद लीजिए। धन्यवाद।